पाकिस्तान। ओ तेरी खैर, भाई साहब ने रोक दिया यार। Where are you go? Now I'm going to Yazd. Yes, Muslim? Yes. Sunni? No sir. Shia? No. इसको कहते हैं हाईवे। वाह जी वाह, मजा आ रहा है यहाँ पर यार। अस्सलामुअलैकुम जी, मेरा नाम यहिया खान है और गर्दों की दुनिया में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त मैं कहाँ हूँ यकीन करें मुझे खुद भी कोई आइडिया नहीं है। आप मेरे आसपास एक बहुत बड़ा मैदान देख सकते हैं और मैं यहाँ पे कैसे पहुँचा था वो तो आपने पिछले एपिसोड में देखा होगा। अगर नहीं देखा तो काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, उसे ज़रूर देखिए। रात मैंने वहाँ पर उस गाँव में गुजारी। ये जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं शायद दिखाई भी नहीं देता, थोड़े से दरख्त के पीछे एक छोटा सा गांव है। रात मैंने यहाँ पे गुजारी और रात को तकरीबन 9 बजे मैं पहुँचा था। ओके जी, तो आप मेरे आसपास एक खूबसूरत और ज़बरदस्त किस्म का मैदान देख सकते हैं। बहुत सारे बादल देख सकते हैं जो हो सकता है बरस भी जाए, और बहुत सारी सर्दी है जो अभी आप महसूस नहीं कर सकते, लेकिन अभी यहाँ पर ठीक ठाक सर्दी है। तो इस वक्त सुबह के 9 बजे है और मैं अपने मिशन की तरफ निकलने वाला हूँ। मिशन वही जो यज़्द का है, वही मिशन है। भाई साहब क्या कह रहे हैं? ये बंदा किस लिए रुका है यहाँ पर? सलाम अलैकुम। सलाम। शुक्र खुदा। خوشی؟ शुक्र खुदा। سالمی؟ अल्हम्दुलिल्लाह। چه خبره؟ बस खैर खैरियत। جهانگردی؟ من جهانگرد، توریست. توریست؟ اهل کجایی؟ ها؟ اهل کجایی؟ اهل پاکستان. سلامت باش. چای؟ تشکر تشکر. زنده باد. تشکر. یه عکسی با هم بگیریم. हाँ हाँ हाँ, मैं तो डर गया भाई साहब, लेकिन भाई साहब मेरे साथ सेल्फी लेना चाहता है। ओके, मशकूर, तशक्कुर। मैं तो डर गया, मैंने सोचा यार गवर्नमेंट का कोई ऑफिसर होगा, कह रहा होगा कि यार यहाँ पर क्यों वीडियो बना रहे हो। लो जी, ये इसने भी गिरना था। हवा का एक तेज़ झोंका है और सब कुछ गिर गया। अल्लाह करे कि कोई चीज़ टूटी ना हो बस। और भाई साहब अचानक बर्फ़बारी शुरू हो गई है, आप देख सकते हैं। और अभी सुबह के 9 बजे हैं और अभी मैं अपने मिशन पे निकलना चाहता हूँ। मेरा मिशन वही है, यज़्द शहर तक पहुँचना है। यज़्द शहर यहाँ से 350 किलोमीटर दूर है और दरमियान में देखने के लिए इसी तरह बहुत सारे खूबसूरत और ज़बरदस्त किस्म के मैदान हैं। तो आप दुआ कीजिए कि ये बर्फ़बारी जल्द से जल्द रुक जाए और मैं अपनी मंजिल तक पहुँचूँ। तो चलिए मेरे साथ। तशक्कुर अली रज़ा ब्रदर, तशक्कुर तशक्कुर मादर जान, तशक्कुर। जिंदा और सलामत, खुदा हाफिज। तशक्कुर काका जान, खुदा हाफिज, खुदा हाफिज, खुदा हाफिज। यार इन लोगों ने मेरे बहुत खिदमत की, अल्लाह ताला इनको जज़ाए खैर अता फरमाए। यहाँ पर मैंने गूगल बाबा से पूछने की बहुत कोशिश की, लेकिन
यहाँ पर नेट ही नहीं है, तो गूगल बाबा ने तो कोई डायरेक्शन नहीं दिया। फिर मुझे ये भाई साहब मिला और उसने कहा मेरे पीछे आओ, मैं आपको हाईवे पे चढ़ा दूंगा। मैं थोड़ा सा साइड पे रखता हूँ। इस पहाड़ को ज़रा गौर से देखिए। इस पहाड़ का जो ऊपर वाला हिस्सा है ना, ऐसा लगता है इस पहाड़ ने कोई बहुत बड़ा ताज पहना हो और उस ताज के ऊपर बहुत सारे जवाहरात जड़े हो, ऐसा लगता है मुझे। ठीक है भाई साहब, जाओ जाओ। अभी मुझे अंदाज़ा हो गया है कि मैं कहाँ हूँ। पहाड़ का जो निचला हिस्सा है वो बिल्कुल हमवार है, लेकिन जो ऊपर का हिस्सा है ना वो बहुत खूबसूरत दिख रहा है। अभी मुझे रास्ता मुकम्मल तौर पे समझ आ गया है, क्योंकि कल मैं यही से गुजरा था। ये जो पहाड़ है ना, जो आप किश्ती की तरह, आप दोस्त की तरह दिख रहा है, ये पहाड़ मैंने कल क्रॉस किया था। और अभी जैसे ही मैंने ये पहाड़ देखा, मुझे वो सारा नक्शा समझ आ गया कि कल मैं कहाँ से आया था, कहाँ से गुजरा था, कहाँ पहुँचा था। क्योंकि कल रात मैं इन जगहों में बिल्कुल गुम हो गया। फिर मैंने गांव में रात गुजारी और अभी सुबह सवेरे इंशाल्लाह अपने नए मिशन पे निकल गया हूँ। शेरदल साहब प्लीज एज सून एज पॉसिबल इस जगह से निकाल दो यार, जल्दी करो जल्दी। आपको तो सर्दी नहीं लग रही, लेकिन मुझे बहुत सर्दी लग रही है। जहाँ से मैं आ रहा हूँ वहाँ पर तो इतनी बर्फबारी नहीं थी। अब जैसे ही मैंने ये पहाड़ क्रॉस किया ना, तो आप देख सकते हैं बहुत सारे बर्फ पड़ी है और पीछे से बादल आ रहे हैं, अभी मजीद पड़ने वाले हैं। लेकिन हम निकलते हैं यहाँ से, हमें निकलना चाहिए। अच्छा जी, वापस हाईवे पर आ चुका हूँ, लेकिन शेरदल साहब के पास पेट्रोल ख़त्म हो गया है। अब मैं यहाँ पर कोई यू टर्न देखता हूँ ताकि मैं उस तरफ जा सकूँ। हाँ, गुजर जाओ यार, हम पागल थोड़ी है। चलो जी, निकल जाओ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पेट्रोल पंप उस तरफ है और हम इस तरफ हैं। अब क्या करें यार, और दरमियान में इस तरह का जंगला भी लगा हुआ है। और आगे भी हम नहीं जा सकते। अच्छा जी, इस तरफ भी है। और तेरी खैर, ये हुई ना बात।
रास्ता कहाँ से है? अच्छा जो रास्ता आगे से है इस तरफ भी मौजूद है यार। मैं खामखा टेंशन ले रहा था। ईरानी गवर्नमेंट जिंदाबाद यार, इनका हर काम जिंदाबाद होता है और इनके अच्छे अच्छे काम को देखते हुए हमारा दिल भी जिंदाबाद हो जाता है। मौजूद और तेरे खैर चल हाँ हाँ बच्चा कह रहा है मुझे भी अपने साथ ले जाओ क्या। तो जनाबी वाला $1 में मेरी टैंकी फुल हो गई। मेरे मतलब मेरे बाइक की टैंकी। मेरे बाइक की टैंकी में तकरीबन 14 लीटर आते हैं। तो जनाबी वाला अनार शहर पहुंचने वाला हूं। वो बाईपास है, मैंने बाईपास छोड़ दिया है और अभी मैं शहर के बिल्कुल बीचों बीच में से गुजरने वाला हूं। मैं वैसे बाईपास से भी गुजर सकता था लेकिन मैंने कहा नहीं, इस शहर को मैं देखना चाहता हूं। यहाँ पे सर्दी दोबारा बढ़ गई यार। असल में आप देख सकते हैं बादल है ना। ईरान में सूरज जैसे ही गायब होता है ना बस सर्दी शुरू होती है और फिर ऐसी सर्दी होती है कि तब सही कड़का देने वाली सर्दी। ولی سرا دست راست یه میدون یعنی برای رستوران درست تابلو داره بری میبینی हाँ दुरुस्त। अच्छा जी ये इस शहर की मरकज़ी जगह है और छोटा सा शहर है। कोई ज़्यादा आबादी भी नहीं है, ज़्यादा लोग भी नहीं है यहाँ पर। और अभी मैंने यहाँ पर भाई साहब से पूछा कि यहाँ पर अगर कोई रेस्टोरेंट है तो मुझे बताए ताकि हम कुछ खा सके पी सके। तो भाई साहब ने कहा सीधा जाओ, आगे आपको चौक आएगा और चौक के राइट साइड पर आपको होटल मिल जाएगा। और आप दुकानें देख सकते हैं सारे के सारे बंद है, पता नहीं क्यों। अब जगह तो इतनी ख़ास नहीं है लेकिन कम से कम वो दिल से वो तजस्सुस तो ख़त्म हो गई ना। यहाँ पर लिखा है कि बाज अस्त का मतलब है खुला है और नीचे इतना बड़ा ताला लगा है। शायद यहाँ पर कोई और गेट हो, नहीं कुछ भी नहीं है। चलो जी निकलते हैं शहर से यार। इस शहर में तो बरकत नाम की कोई चीज़ ही नहीं है। सीधा चलते हैं यज़्द की तरफ। लेट्स गो। तो जनाबी वाला वापस हाईवे पे चढ़ गया हूँ और हाईवे माशाल्लाह आप देख सकते हैं काफ़ी खूबसूरत है। और इस तरफ अगर हम देखें तो यहाँ पर क्या है यार, ये दुकानें हैं। अच्छा जो ड्राई फ्रूट की दुकान है, अच्छा जी पिस्ता का बाज़ार है। ये सारा का सारा जितना भी आप देख रहे हैं सारा का सारा पिस्ता है बिरादर, तमाम पिस्ता। चलो आगे देखते हैं यहाँ पर आगे क्या है। यहाँ पर भी पिस्ता है, अखरोट है बस। सलाम बिरादर। नहीं कागज़ी आसान दुरुस्त سنگی میخوای کاغذی कदमش खूब। میخوای به چی میخوای تو جاده میخوای بخوری راحت باشی این خوبه कह रहे हैं कि अगर बच्चों के लिए ख़रीदना है तो ये ले जाओ, ये सख्त है लेकिन बच्चों के लिए अच्छी है। अगर अपने लिए ख़रीदना है तो वो ले जाओ। बिरादर पिस्ता कदमش खूब। این خوبه این خوبه همش خوبه هر کدوم ور داره خوب شروع بخوای خام بخوای पता नहीं भाई साहब, ये वो चीज़ नहीं है जो
पाकिस्तान आती है। दुरुस्त तशक्कुर भाई साहब, मज़ा नहीं आया यार। बहुत बड़े बड़े दुकानें हैं यहाँ पर। शायद अनार शहर में यहाँ पर पिस्ता भी होता है। मैंने मुख्तलिफ़ किस्म के जो पिस्ते थे वो ट्राई किए, लेकिन वो मज़ा नहीं आया। हालांकि वो पिस्ता भी ईरान से ही आता है। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, इसको कहते हैं हाईवे। वाह जी वाह, मज़ा आ रहा है यहाँ पर यार। ड्राइव करते हुए तो मज़ा आ रहा है, ऐसे ही देखने में भी अच्छा लग रहा है। अभी मैं यहाँ पर पिछले 4-5 मिनट से खड़ा हूँ। जगह भी काफ़ी अच्छी है ना, बहुत बड़ा मैदान है, आपकी नज़र जहाँ तक जा सकती है। चलो जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और सर्दी, अरे भाई साहब ऐसी सर्दी है ना कि डायरेक्ट जिगर के पार होती है बस। यहाँ पर तो बहुत तेज़ हवा चल रही है यार, बाइक को कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो गया है। इंजन भी बिल्कुल ठंडा है यार। अभी जो आगे इलाका है ना, मुझे ऐसा लग रहा है कि वहाँ पर बारिश है। जिस बला से बचना चाहता था उसी बला ने घेर लिया। भाई साहब रास्ते में ऐसे बारिश शुरू हो गई ना, पहले बारिश हो रही थी, बाद में वो बर्फ़ में तब्दील हो गई। और मतलब ठीक ठाक मतलब ख्वार हो गया हूँ मैं। और यकीन करें मेरा सारा वजूद ऐसे कांप रहा था ना, बिल्कुल पत्ते की तरह कांप रहा था। और वहाँ पर छुपने के लिए भी कोई जगह नहीं थी, ना कोई कंटेनर, ना कोई घर, ना कोई कुछ भी नहीं। वो बहुत बड़ा सा मैदान था। बहरहाल फिर भी मैंने 10 किलोमीटर जैसे तैसे किया और अभी यहाँ पर एक होटल है, उसमें छुप गया हूँ। खाने का ऑर्डर दिया है और 1 कप चाय पिया है। उसके बाद बात करने के काबिल हुआ हूँ और उसके बाद इंशाल्लाह फिर यहाँ से निकलूँगा सीधा यज़्द के लिए। तो जनाब वाला मेरा खाना आ चुका है और ये 2 सीख मैंने मुर्ग़ टिक्का मंगवाया है। इसके साथ साथ ये मैंने यहाँ पर पालक गोश्त और उसमें लोबिया होता है, ये भी मैंने मंगवाया है। ईरान में ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। और उसके साथ साथ ये मैंने थोड़ा सा जैतून मंगवाया है। तो अगर आप ईरान आते हैं और मौसम बिल्कुल ठंडा हो तो ये जैतून उसके साथ खाइए, आपकी सर्दी मुकम्मल तौर पर गायब हो जाएगी। लेकिन जो ईरान में मेरे सबसे फेवरेट चीज़ है ना, ये है ये पालक और लोबिया। कमाल की चीज़ है भाई साहब, ये ईरानी बड़ी ज़बरदस्त तरीके से बनाते हैं। अच्छा जी, खाना हो गया है तो इंशाल्लाह अब हम करेंगे सर्दी का मुकाबला। यार जाहिर सी बात है, सुबह मैंने नाश्ता भी नहीं किया था, पेट खाली था। तो खाली पेट के साथ जो है ना मुकाबला थोड़ी होता है। और यज़्द भी यहाँ से तकरीबन 70-80 किलोमीटर दूर है, इतना नहीं है। अगर मौसम ठीक हो ना तो 80 किलोमीटर शेरदल जो है ना ज़्यादा से ज़्यादा 40 मिनट में ये कवर कर सकता है। अल्लाह का शुक्र है कि बारिश भी रुक गई। हल्का हल्का सा बारिश अभी भी है, रुका नहीं है। लेकिन चलो, इतनी बारिश है कि हम इसमें सफ़र कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे बड़ा मसला ये हेलमेट है। वाइज़र बंद करता हूँ तो सारा कुछ बब बन जाता है, रास्ता दिखाई नहीं देता। वाइज़र खोलता हूँ तो बारिश सीधा आंखों पर। बाइकर खड़ा है यार, हो सकता है उसको कोई मसला हो, मुझे उससे पूछना चाहिए था, लेकिन मैं बहुत तेज़ी के साथ आगे बढ़ रहा था। तो चलो पूछता हूँ। सलाम, चीज़ें मुश्किल? ओके,
ईरान शुमा ईरान चलो ठीक ये तो ईरानी है यार इसके हाथ ठंडे हो गए इसलिए खड़ा हो गया यहाँ पर। मैं सोच रहा था शायद मेरी तरह कोई मुसाफिर है। तो जितने भी बाइकर हैं सबसे मैं ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि रास्ते पर अगर किसी बाइकर को खड़ा हुआ देखे तो उसके लिए एक बार ज़रूर रुकिए। हो सकता है उसको किसी चीज़ की ज़रूरत हो। वो चला गया और अभी मैं भी निकलने वाला हूँ। इतनी लंबी कतार, ये कोई चेक पोस्ट हो सकती है लेकिन मेरा नहीं ख्याल, क्योंकि यहाँ पर चेक पोस्ट के ऊपर इतनी लंबी कतारें नहीं बनती। लोगों को जल्दी जल्दी फारिग करते हैं। रास्ता बंद ना हो मौसम की वजह से, कोई मसला ना हो, बाकी सब खैर है। चलो जी हम आराम से आगे बढ़ते हैं। अच्छा जी ये चेक पोस्ट है, यहाँ पर बड़ा बड़ा लिखा है ईस्ट बाजरसी। बाजरसी यहाँ पर चेक पोस्ट को कहते हैं। पाकिस्तान। ओ तेरी खैर, भाई साहब ने रोक दिया यार। सर्दी नो सर्दी। अच्छा जी मेरे साथ साथ इसको भी रोक दिया। हेलो सर, पासपोर्ट मांग रहा है। Where are you go? Now I'm going to Yazd. Yes. Yes, Hotel? Yazd. My name hotel to yes. I don't know. What do you do? Bike riding. No, my job to Pakistan. My job? Ah. I am YouTuber. Thailand? Afghanistan? Yes. Afghanistan, Thailand, Tajikistan, Iran. Tourist in Afghanistan? Tourist. No, my job. No. Tourist. तमाम ममलकत tourist. Afghanistan. No, 1 bar. Visa 2 bar, entry 1 bar. Tajikistan. Dubai. Dubai, huh? Yes. Visa Iran? Visa Iran. Muslim? Yes. Sunni? No sir. Shia? No. I am Muslim only. I'm Muslim only? Only. Sunni, Shia? I don't know. My city to Pakistan. My name city to Pakistan. Peshawar, Kuwait, Lahore. I am from Peshawar. Thank you, mister. Welcome to Iran. थैंक यू सर, थैंक यू। भाई साहब पूछ रहा था कि तुम सुन्नी हो या शिया हो। अभी मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं इसको क्या जवाब दूँ। मैंने उसको कहा ना मैं सुन्नी हूँ ना मैं शिया हूँ, मैं सिर्फ और सिर्फ मुसलमान हूँ। इससे आगे उसके पास भी कोई सवाल नहीं था।
सलाम मेहमान पाकिस्तान हाँ मेहमान पजीर جلو که رفتی خب ها ها پمپ بنزین دسته بغل کنار پمپ بنزین مهمان پذیره خب. معمولیه مهدی ولی بغل کنار پمپ بنزین هست درست اگر مهمان پذیر بخواه بری تو شهر بهتره تا اینجا اینا باید اینجا اونا بکنی तो जनाबी वाला यज़्द शहर में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। शाम हो गई है और मैं अभी यज़्द सिटी के अंदर दाखिल हो चुका हूँ और अभी मैं मज़ीद शहर के अंदर तकरीबन 10 किलोमीटर अंदर जाने वाला हूँ और क्योंकि मेन सिटी वहाँ पर है और वहीं पर मुझे होटल मिल जाएगा और मैं आज कोशिश करता हूँ कि मुझे कोई ऐसी जगह मिल जाए जो रोड के किनारे ना हो। और रोड के किनारे पूरी रात गाड़ियाँ चलती हैं फिर मेरी नींद ख़राब हो जाती है। तो मेरी आज कोशिश ये है कि मैं कोई ऐसा होटल ढूंढूं, कोई ऐसा हॉस्टल ढूंढूं जहाँ पर ज़्यादा शोर शराबा ना हो बस। तो जनाब वाला अल्हम्दुलिल्लाह यज़्द शहर खैर खैरियत के साथ पहुंच गया हूं और आप जो मेरे पीछे देख रहे हैं ये मेरा छोटा सा कमरा है जो अभी मैंने अपने लिए बुक किया है और जैसे कमरा मैं चाहता था वैसे ही कमरा मुझे मिला है। मतलब मैं कोई ऐसा कमरा चाहता था जहां पर बिल्कुल खामोशी हो और जहां पर मैं सुकून के साथ सो सकूं। अल्लाह का शुक्र है मुझे वैसा ही कमरा मिला है और काफ़ी सस्ता मिला है और ये कमरा मुझे मिला है तकरीबन $5 का, $5 पर नाइट, जो कि इस कमरे के लिए कुछ भी नहीं है। जब से मैं ईरान आया हूँ और पहली बार मैं इतनी अच्छी होटल में स्टे कर रहा हूँ तो मैं ये होटल भी आपको थोड़ा सा बाहर से दिखाना चाहता हूँ। तो जनाब वाला ये मेरा छोटा सा नन्ना सा मुन्ना सा कमरा है जिसमें सिंगल बेड लगा हुआ है और उसमें मैं आ सकता हूँ और इसके साथ अटैच बाथरूम नहीं है। इसका जो वॉशरूम है वो वहाँ पर है। बाकी होटल का जो माहौल है वो थोड़ा सा चेक कीजिए। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, ऐसा लग रहा है जैसे मैं किसी 5 स्टार होटल में मौजूद हूँ। और ये बैठने की जगह है, अगर आप यहाँ पर बाहर बैठना चाहते हैं तो आप यहाँ पर बैठ सकते हैं। और माहौल आप चेक कीजिए जनाब, काफ़ी बेहतरीन साफ़ सुथरा मतलब क्लासिक किस्म का माहौल है। तो कुल मिलाकर बात यह है जनाब कि आज मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं एक अमीर किस्म का टूरिस्ट हूँ, मिडिल क्लास नहीं, अमीर किस्म का टूरिस्ट हूँ आज रात के लिए और इंशाल्लाह कल रात के लिए भी। ओके जी, तो बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच कि आपने इस वीडियो को यहाँ तक देखा और बाकी मैं आपको अपनी दुआओं में याद रखूँगा, आप मुझे याद रखिए और अगर हो सके तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और रह गई बात यज़्द की तो इंशाल्लाह मैं पूरा यज़्द आपको नेक्स्ट स्टोरी में दिखाऊँगा। अभी के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, खुदा हाफ़िज़।